माशाल्लाह प्योर अम्बरसरी बीतल साहिवाल नस्ल A+A क्वालिटी में माशाल्लाह। मुंह से 4 दांत फ्रेश है माशाल्लाह। ये आप देख सकते हो 4 दांत मुंह से फ्रेश है, बिल्कुल बैठवे सिंह चिट्टी या तोता फेस नुकोड़ा। जी आप देख सकते हो माशाल्लाह माशाल्लाह। जी आप माशाल्लाह इसे कहते हैं प्योर चीज़ A+A क्वालिटी में माशाल्लाह। अम्बरसरी बीतल साहिवाल नस्ल तोता फेस नुकोड़ा और माशा हाइट लेंथ है 42 हाइट है तो लेंथ प्यारे भाई 57 है माशाल्लाह। 42-57 हाइट लेंथ है माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत प्योर अम्बरसरी बीतल साहिवाल नस्ल माशाल्लाह। A+A क्वालिटी में माशाल्लाह। बहुत हाइट लेंथ वाला बहुत ही प्यारी चीज़ है A+A क्वालिटी माशाल्लाह। इसे कहते हैं प्योर चीज़ माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत अम्बरसरी बीतल साहिवाल नस्ल माशाल्लाह।